माय अनदर वीडियो। आज आप कह रहे हैं में इतने मज़े का मौसम हुए हुए है, ये देखें इतना प्यारा मौसम हुआ है और बारिश हुई है, रात को बारिश हुई है तो इतना मज़ा आया ना। आह, तो आज मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाए थे तोते, और तोते मैंने उनके बच्चे दिखाए थे, ठीक है। वो बहुत ही बड़े हो गए बच्चे। और मैंने आपको बिल्ली की सामान भी मैंने आपको दिखाया था। तो मैं आज तोतों को ऊपर लेके चलूँगा, ठीक है ना। अभी मैं व्लॉग रखता हूँ, पर मैं पूरा पिंजरा उठा के लेके जाऊँगा, फिर मज़ा आ जाएगा। बच्चों को मैं शायद निकालूँ। मैं तोतों को ऊपर लेके आ गया हूँ, तो मैंने तोतों को इधर रख दिए। देखिए तोते सारे इधर बैठ गए। अभी मैं तोता आपको निकालने लगा हूँ, ठीक है। अभी मैं तोतों को निकालता हूँ, तो मैं अभी ग्लव्स पहनता हूँ। मैं बताया क्या करता हूँ, ग्लव्स पहनता हूँ। एक हाथ में 3 ग्लव्स पहनता हूँ, दूसरा हाथ में नहीं पहनता, राइट वाले में पहनता हूँ, क्योंकि बड़ा काटते हैं। थोड़े से ही काटते, इतना नहीं काटते, ठीक है। अभी मैं निकालता हूँ, फिर दिखाता हूँ। तो ओपन मैं तोतों को काट दिया, मैं तोतों को निकाल दिया। बस ये 2 रह गए हैं और बच्चे रह गए हैं, तो मैं इनको नहीं निकालता, ये खुद निकल जाएंगे। मैंने दरवाज़ा खोल दिया, इन्होंने निकलना है, निकलना है, नहीं निकलना है ना निकले। और मैंने जो तोते को निकाले, ये तोते मैंने निकाल दिए। हम खाते रहेंगे मिट्टी, इनको बहुत अच्छी लगी, ये खाते रहेंगे, उनको भूख लगी है, खा लेंगे मिट्टी। तो आज कुछ दिन तक हमारे पास आज या कल बिल्ली आ जाएगी हमारे पास, ठीक है। तो आज आ जाएगी या कल आ जाएगी, ठीक है ना बिल्ली। तो मैं बिल्ली का साथ उस बिल्ली को भी मैं व्लॉग में लाऊंगा, और जो उसके बच्चे हैं वो भी व्लॉग में लाऊंगा। तो आप अगली वीडियो में मुझे बताना मैं बच्चों को निकालूं या ना निकालूं, कमेंट में मुझे बताना बच्चों को निकालूं या ना निकालूं, ठीक है। और मैं जो सबसे बड़े वाला बच्चा है ना, उसका नाम मैंने पिकाचू रखा है, और जो छोटे वाला है ना, उसका नाम मैंने तुड़ रखा है, ठीक है ना। तो बहुत अच्छा, बाद में मेल हो तो फीमेल नाम चेंज कर दूँगा, ठीक है। तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और फेसबुक को भी फॉलो कर लें, इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर लें। अल्लाह हाफ़िज़।